सो हेलो भाई लोग, स्वागत है आपका फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि किसी भी सॉन्ग का आपको रिंगटोन चाहिए, वो भी फ्री में और इजीली डाउनलोड करना चाहते हैं। सो गाइस उसके लिए आपको ब्राउज़र में जाना है। आप अपने किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे हमने अपना ब्राउज़र ओपन कर लिया है। अब आपको आना है गूगल पे और यहाँ पर आपको सर्च करना है MOB मोब NCUP कप। यहाँ पे फिर आपको लिखना .NET। जैसे ही आप mobcup.net लिखेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। सो भाई लोग आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको रिंगटोन्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सो भाई लोग जैसे ही आप लोग रिंगटोन्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाता है। यहाँ पे आप किसी भी सॉन्ग को सर्च करके उसके रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं ऊपर सर्च रिंगटोन्स। गाइस बहुत ही बेहतरीन ऐप है और इसकी वेबसाइट भी आपको मिल जाएगी। ये वेबसाइट है लेकिन इसका ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। अगर आप चाहें तो ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, वैसे आप वेबसाइट भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िलहाल तो मैं अभी वेबसाइट यूज़ कर रहा हूँ। सो दोस्तों आप किसी भी सॉन्ग को सर्च करके उसकी रिंगटोन जो है निकाल सकते हैं। दोस्तों बहुत ही बेहतरीन वेबसाइट ये है और इसका ऐप भी अवेलेबल है प्ले स्टोर में। दोस्तों और वीडियोज़ के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।